हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरे व्लॉग में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमने आपको दिखाई थी इंटरलॉक की वीडियो। और दोस्तों, अगर आप इंटरलॉक की वीडियो देखना चाहते हो तो आप मेरे चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों, ये हमारे मोल्ड है और ये वाइब्रेटर, मिक्सर मशीन और हमारे इंटरलॉक का स्टॉक। ये पीले कलर की इंटरलॉक है। इसमें 3 कलर बनते हैं, पीला, लाल और वाइट। अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब और लाइक। जैसी भी आपको वीडियो चाहिए वैसी बना दूंगा, पर प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इतना ही था। नमस्कार दोस्तों। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट में बताएं।